हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। ये सर हमारे पास में आए थे जिनको कि नेक पेन था, और जब हमारे पास में आए थे तो 3 से 4 लोग इनको पकड़ करके लेकर के आए थे और हमने अभी मेजरमेंट किया, इनका एमआरआई कराया था। देयर वाज डिसबल्ज बिटवीन C2 C3 एंड C4 C5 और हमारे पास ये ट्रीटमेंट कराए। कैसा है अभी वो थोड़ा बताइए। एकदम थोड़ा जोर से बोलिएगा। जब पहले आए थे तो एक बहुत ही प्रॉब्लम थी। अगर लेट जाते थे उठ नहीं पाते थे, मगर आज 4 डे हो गए हैं, एकदम परफेक्ट है। 4 दिनों में कोई पेन किलर इंजेक्शन कुछ कुछ दिया नहीं, आपको? कोई कोई मेडिसिन इंजेक्शन नहीं। तो बिना इंजेक्शन के और बिना दवाइयों के हम काम करते हैं। तो 4 दिन का कैसा एक्सपीरियंस आपको लगा यहाँ पे? बहुत बेस्ट है। बहुत बढ़िया है। दूसरी चीज़, ही इज़ बिलो पॉवर्टी लेवल। तो हमने कोई पैसा वगैरह भी आपसे चार्ज किया नहीं? तो हमारे संस्था में, यहाँ पर संस्था का मतलब है हमारा सेंटर है छोटा सा। इस सेंटर पे हम लोग काम करते हैं और किसी भी अगर कोई गरीब आदमी उसके पास पैसा नहीं है तो हमसे कोई पैसा भी चार्ज नहीं करते हैं। तो वीडियो में अगर कोई देख रहा है तो बहुत सालों से परेशान है, बैक की तकलीफ को लेकर के, साइटिका हो गया, डिस्बल्ज हो गया, नर्व कंप्रेशन है, हार्निएशन है, इधर उधर भटक रहे हैं, डॉक्टर ने सर्जरी के लिए बोल रखा है, तो हमसे ज़रूर संपर्क करें। वी विल डू द मैनेजमेंट। और ऐसे बहुत ढेर सारे पेशेंट हैं जिनकी सर्जरी हमारे यहाँ रुक गई है। अभी भी उधर कैमरे में दिखा दो कितने पेशेंट वेटिंग में बैठे हुए हैं। ऑलरेडी ये CCTV लाइव है। देखिए ऑलरेडी इतने पेशेंट हमारे वेटिंग में बैठे हुए हैं और ट्रीटमेंट ऑलरेडी जिनका चल रहा है। आपने भी इधर 3 दिन 4 दिन में देखा होगा बहुत ढेर सारे मरीज आए और वो ठीक होकर के गए। तो जो हम काम कर रहे हैं, एक मिशन है हमारा जिसमें हम ड्रग फ्री, विदाउट पेन किलर, विदाउट स्टेरॉइड, विदाउट सर्जरी, कंजर्वेटिव मैनेजमेंट कर रहे हैं। ड्रग फ्री और पेन फ्री लाइफ पे हम काम कर रहे हैं। कोई भी आदमी जिसके सर्जरी प्लान हो और सर्जरी के लिए बोल रखा हो, बैक पेन, नर्व से, कंप्रेशन से परेशान हो, पैसे नहीं भी हैं, हमारे यहाँ आइए, ज़रूर हमसे संपर्क करिए, हम आपको निःशुल्क ट्रीटमेंट करके देंगे। बाकी लोगों के लिए कुछ मैसेज देना चाहते हैं? भाई, जिस लोग को भी अगर दिक्कतें हैं तो तुरंत डॉक्टर साहब से संपर्क करें और आराम पाएं। चलिए, बहुत बढ़िया, धन्यवाद। एक परमिशन चाहिए, क्या वीडियो दूसरे लोगों को दिखा सकते हैं? ठीक है, अभी इनका कैरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट करेंगे, वो भी कंफर्टेबल। गर्दन को ढीला छोड़िए आराम से और रिलैक्स छोड़िए, ढीला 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 ढीला, बस। बहुत बढ़िया, बस ऐसे रखना है। शरीर को ढीला छोड़ना है, ढीला छोड़िए, बस। बहुत बढ़िया, इधर रखिए, ढीला छोड़िए, लंबी सांस छोड़िए और पास से ले लो, ढीला छोड़िए, ढीला छोड़िए, ढीला ढीला और ढीला, बहुत बढ़िया, और ढीला। करंट लेके लेटना है। वीडियो में और एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ कि हम वीडियोस जो भी बनाते हैं नेचुरल वीडियो है, कोई इसमें एडिटिंग नहीं करते हैं, कहीं से कोई साउंड नहीं डालते, कुछ नहीं। माइक भी मैं सिंगल माइक भी यूज़ नहीं करता, मोबाइल से नॉर्मल वीडियो बना रहे हैं। ऑलरेडी हमारे पास देखिए रश है, काफ़ी पेशेंट्स वेटिंग में हैं, तो हम ये इतना नहीं है कि वीडियो बनाएं, लेकिन हाँ कभी कभी वीडियो बनाना पड़ता है जिससे कि दूसरे लोगों को थोड़ा सा मोटिवेशन होता है। मोटिवेशन बहुत ज़रूरी है, लोगों को पता चले कि हम क्या काम कर रहे हैं। बॉडी को लूज़ रखना है, रिलैक्स रखना है। नेचुरल वीडियो, देयर विल बी नो एडिशन। ढीला छोड़िए, बस। वॉक करके आइए और वॉक करके आइए, आ जाइए, बैठिए। कैसा लग रहा है अभी वो बताइए अपना। बहुत बेटर है। काफ़ी अच्छा लग रहा है। काफी अच्छा। चलिए ठीक है, थैंक यू।